Yes, once again, past adjustment. If in one mark he asks the question or Viva mein examiner question hai, to past adjustment ka kya meaning hai? It is a sort of rectifications for the omissions or mistakes done during past. Tabhi iska naam past adjustment rakha gaya. Means an adjustment entry we passed. So, in order to rectify the errors, an adjustment entry we passed. And that errors we committed during our past period, an adjustment entry we passed. For that purpose, an adjustment entry is being passed. Aapse kuch galtiyan ho gayi hain ya aap kuch skip kar chuke hain. Means omission ho gayi hai. Like usne bola tha interest on drawings charge karni hai at the rate of 10%, but you didn't charge it. So that was an omission. So in order to rectify the omissions, in order to rectify the mistakes which we committed during past, we passed an adjustment entry, jise hum past adjustment kehte hain. We are not going to change the whole books of accounts. Main sare books of accounts change nahi karungi because till now the firm has prepared appropriation account. Till now the firm has prepared the balance sheet. So we are not going to change it. हम सिर्फ एक एडजस्टमेंट एंट्री पास किया करेंगे एंड दैट विल बी रेक्टिफाइंग दैट पर्टिकुलर एरर. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, एडजस्टमेंट एंट्री होगी क्या? दैट विल ऑलवेज बी इन्वॉल्विंग द कैपिटल अकाउंट्स ऑफ द पार्टनर्स. कैपिटल अकाउंट्स अगर फ्लक्चुएटिंग है तो हम एंट्री कैपिटल अकाउंट से क्या करेंगे. अगर कैपिटल अकाउंट्स फिक्स है तो हम एंट्री पार्टनर्स के करंट अकाउंट से क्या करेंगे. ये आपने दो बातें याद रखनी, ठीक है? सो एवरी टाइम वी विल बी पासिंग द एंट्री विद देयर कैपिटल अकाउंट्स और विद देयर accounts, I will not be opening P&L appropriation account in my past adjustment, right? अगर partners को कुछ देना है, if you want to give, मतलब उन्हें कम दिया है कुछ, तो अब हम उन्हें देना चाहते हैं. If you want to give them something, तो आप उनकी capital को plus करेंगे. Plus का मतलब है आप उनकी capital को credit करेंगे. अगर partners से कुछ लेना है, like in first one drawing आपने charge ही नहीं किया, so that you will be taking from the partners, right? So in that case we will be debiting their capital accounts, right? So every time he put forward the different new cases, right? Again, I am repeating, if you have to take something from the partner, you will be debiting his or her capital. If you have to give something to the partner, you need to credit his or her capital, right? Aur narration mein ek word likhenge, being an adjustment entry passed. For the omissions committed during past, right? So let me start with the first illustration. And in order to what is to be debited, what is to be credited, we need to prepare an analysis table. So every time in the question, we will be preparing an analysis table, and that analysis table will tell you, आपको क्या partner से लेना है और क्या partner को देना है. What you have to give to the partner and what you have to take from the partner. Again, I am repeating, when you give something to the partner, you need to credit. अभी तक इतना पता चल गया है. Partners का capital account बनाते हुए भी हम यही rule follow किया करते थे. पार्टनर को कुछ देना है तो उसे क्रेडिट कर दीजिए, पार्टनर से कुछ लेना है तो उसे डेबिट कर दीजिए, राइट? सो वी विल बी ऑलवेज फॉलोइंग दिस फंडा, दैट इज डेबिट और क्रेडिट, पार्टनर कैपिटल अकाउंट और पार्टनर करंट अकाउंट इन केस द कैपिटल्स आर फिक्स्ड. सो आई हैव इन माय बुक क्वेश्चन नंबर 37, इलस्ट्रेशन नंबर 37, दैट इज ऑफ एग्जांपल नंबर 37 एंड द पेज नंबर इज 2.52, राइट? So firstly, I will be writing the highlighting points, and then I will be preparing the analysis table in order to know who is going to be debited and who is going to be credited. Question बहुत आसान है क्योंकि मेरे पास दो ही partner हैं. आगे चलते हैं, वो question को typical बनाएगा when we will be having two or more than two, right? Three or four partners can also be there in the question. So their proportion ratio was equal. हमारी पार्टनरशिप का फंडा है, जब कभी भी वो मेरे को पार्टनर्स के नाम देता है साथ में प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो भी देता है. सो ही इज गिविंग मी द प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दैट इज इक्वल. यस, अंडरलाइन करिए सेकंड लाइन का सेकंड वर्ड फिक्स्ड.
their capitals are fixed, it means ki we will be passing the entry with current accounts. A paper mein wo word likhega, their capitals are fixed and you will be passing the entry by opening the capital account. Ek number usne seedha kaat lena chahiye, question theek hi kyun na ho. So you need to be very much conscious. You need to be alert enough when you read the statement. ठीक है, immediately मेरे mind में आ गया, जब भी capital fixed है मैं current account से entry pass करूँ, right? So their fixed capital he is giving me, that is 1,50,000. दोनों की fixed capital दे रखी है. Partnership deed में लिखा था कि दोनों को हम interest on capital देंगे at the rate of 10%. For the year ended, profits were distributed without providing interest on capital. तो गलती हो गई ना आपसे, omission हो गई ना. कहता डीड में लिखा था कि 10% इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, लेकिन आपने जब पीएनएल एप्रोप्रिएशन बनाया तो आपने पीएनएल एप्रोप्रिएशन बनाते हुए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को माइंड में नहीं रखा. सो हियर लाइज माय पास्ट एडजस्टमेंट. यू ओमिटेड टू प्रोवाइड इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. यू नीड टू गिव देम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. लेट मी कैलकुलेट फर्स्टली इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इन योर वर्किंग नोट्स. 1 लाख का 10% मींस पी क्यू मिलना चाहिए था 10,000. 50,000 का 10% मींस क्यू को मिलना चाहिए था 5,000, राइट? सो दिस वाज देयर अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल व्हिच वी डिडंट गिव. नाउ वी विल बी गिविंग देम बाय प्रिपेयरिंग एनालिसिस टेबल. एंड व्हेन यू प्रिपेयर द एनालिसिस टेबल स्टूडेंट्स ऑलवेज कीप इन योर माइंड द डबल एंट्री कॉन्सेप्ट ऑफ योर अकाउंटिंग. ड्यूअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट ऑफ योर अकाउंटिंग मींस हर ट्रांजैक्शन का डबल इफेक्ट होता है. अब कैसे डबल इफेक्ट होगा आई विल टेल यू. एनालिसिस टेबल का फॉर्मेट देखिए, यहाँ पे पर्टिकुलर्स होगा मींस जो ट्रांजैक्शन ओमिट हुई है मैं वो लिखूंगी. अब मेरे पास क्योंकि दो पार्टनर्स हैं मैं तो दोनों के कॉलम बनाऊंगी. दिस इज फॉर पी, दिस इज फॉर क्यू. ये पी का डेबिट होगा, ये पी का क्रेडिट होगा कॉलम. ये क्यू का डेबिट होगा, ये क्यू का क्रेडिट होगा. आपकी बुक में वो थर्ड कॉलम आगे चल के फॉर्म का बनाता है, ऑलवेज स्किप. देयर इज नो नीड टू प्रिपेयर द फॉर्म्स कॉलम एट ऑल. ठीक है, फॉर्म का कॉलम बनाए बिना भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं. सो व्हाई टू गो विद द कॉम्प्लिकेटेड मेथड. दिस इज फॉर पर्टिकुलर्स. यहाँ पे लिखना है जो करेक्शन करी है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एट द रेट ऑफ 10% नाउ प्रोवाइडेड. ठीक है, हमने अगर नहीं दिया था अब प्रोवाइड करें. ठीक, लिखो फिर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एट द रेट ऑफ 10% नाउ टू बी प्रोवाइडेड. तो आपको वर्किंग नोट्स में बता दिया, जब कभी भी किसी पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलता है उसकी कैपिटल बढ़ती है, हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उसे देते हैं. सो व्हेन वी गिव इंटरेस्ट ऑन कैपिटल टू हिम और हर, वी जस्ट क्रेडिट हिज और हर कैपिटल, राइट? सो उसकी कैपिटल को क्रेडिट कर दीजिए. पी की कैपिटल को 10,000 से क्रेडिट करिए, क्यू की कैपिटल को 5,000 से क्रेडिट करिए. अभी मैं बोल के हटी हूँ कि एवरी ट्रांजेक्शन हैज अ डबल इफेक्ट, क्योंकि डबल एंट्री कॉन्सेप्ट हमारे अकाउंट में फॉलो होता है. अब जब आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दिया, आपने एक्सेस प्रॉफिट डिवाइड कर दी, बिकॉज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज एन एप्रोप्रिएशन. एक एप्रोप्रिएशन आपने स्किप कर दी, दो द अमाउंट ऑफ प्रॉफिट इज नॉट बीइंग गिवन इन द क्वेश्चन, बट इवन देन आई विल बी वॉचिंग दिस इफेक्ट ऑन प्रॉफिट. तो हाउ मच प्रॉफिट यू हैव डिवाइडेड इन एक्सेस, दोनों का टोटल करिए. 15,000 आपने एप्रोप्रिएशन नहीं डाली, 15,000 से आपने ज्यादा प्रॉफिट उनमें डिवाइड कर दिया, यू विल बी टेकिंग इट बैक. आपको ज्यादा डिवाइड किया हुआ प्रॉफिट वापस लेंगे और उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आपको दे रखी है, देयर इज 1:1. इट मींस कि 7,500 फ्रॉम ईच पार्टनर आई विल बी टेकिंग बैक. आई एम रिपीटिंग इट अगेन. सो व्हेनेवर एनी ऑफ द एप्रोप्रिएशन इज बीइंग मिस्ड, यू हैव टू वॉच इट्स इफेक्ट ऑन द प्रॉफिट. आप उसका इफेक्ट प्रॉफिट पे भी देखेंगे, क्योंकि हमारा अकाउंट हमें सिखाता है हर चीज का डबल इफेक्ट पड़ता है. तो जब आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं चार्ज किया होगा तो उस टाइम पे आपने अपने पार्टनर्स को ज्यादा प्रॉफिट दे दिया होगा. So you will be taking it back. आप उनसे वो प्रॉफिट वापस लोगे. So 7,500 from each of the partner I am going to take back. Right? क्या लिखेंगे यहाँ पे? वर्डिंग ये लिखेंगे एक्सेस प्रॉफिट ऑफ रुपीस 15,000 is to be debited. डेबिट करना है वापस लेने का मतलब डेबिट करना है, डेबिटेड इन 1:1 रेशियो. ठीक है, बोर्ड इज क्लियर, यहाँ तक आपको क्लियर है. जब उनसे वापस लेना है तो 7,500 इससे वापस लेंगे, 7,500 इससे वापस लेंगे. वापस लेने का मतलब डेबिट. अब ध्यान से देखो, अब क्या करना, सिंपल सा फंडा है. पी को 10,000 देना है और 7,500 उससे लेना, तो मैं क्या करूँ? सिर्फ 2,500 रुपया उसे दे दू ना नेट. किसी बंदे से आपने 5,000
लेना हो और 10,000 उसे देना हो तो आप 5,000 से नेट अमाउंट दोगे ना. सो सेम इज हियर, यू आर सपोज टू गिव, यू एज अ फर्म आर सपोज टू गिव 10,000 टू किफी, बट इन द सेम टाइम एट द सेम टाइम यू आर सपोज टू टेक बैक 7,500 फ्रॉम हिम. सो इन दैट केस आप 2,500 देके गुजारा करोगे, अपनी सेटलमेंट करोगे. सो 2,500 बैलेंसिंग फिगर मतलब जब मैं जर्नल एंट्री पास करूंगी तो पी इज गोइंग टू बी क्रेडिटेड विद रुपीज 2,500. ठीक है, आप इधर देखो, दूसरी तरफ देखो, यहाँ पे 5,000 उसे देना है, 7,500 उससे लेना है. 5,000 तो काउंटर बैलेंस कर लो, 7,500 उससे ले लो. इट मींस कि एंट्री में क्यू डेबिट होगा विद 2,500 और पी क्रेडिट होगा विद 2,500. ठीक है, सो व्हाटएवर यू आर सपोज टू टेक फ्रॉम अ पार्टनर दैट पार्टनर इज गोइंग टू बी डेबिटेड. और उसके बाद ये सारा कुछ वर्किंग नोट्स है, उससे तो आपसे एक एडजस्टमेंट एंट्री पूछी है. सो एडजस्टमेंट एंट्री पास करने के लिए आप छोटा सा अपना जर्नल का फॉर्मेट बनाएंगे. ये जर्नल का फॉर्मेट बन गया, ठीक है, पूरा लिखेंगे वहां पे पर्टिकुलर लेजर फॉर योर डेबिट अमाउंट क्रेडिट अमाउंट और इस तरह से क्लोज भी कर देंगे. ऊपर लिखेंगे एडजस्टमेंट एंट्री, राइट. सो दिस इज पर्टिकुलर्स. व्हाई द स्टूडेंट्स कमिंग लेट? Particulars, this is ledger folio, narrow column. This is, I should write debit. This is credit. और ऊपर combine लिख देते हैं ना. INR. That is our INR, Indian currency. अभी मैंने बताया Q is going to be debited. तो क्या लिखेंगे? Q की capitals क्या है? Fixed है. So I will be writing Q's current account to be debited. Q's current account is to be debited. To P's current account. With how much amount? 2,500 each. Being an adjustment entry pass for the omission of interest on capital at the rate of 10%. Being an adjustment entry pass, for omission of interest on capital. इंटरेस्ट ऑन कैपिटल डालना अब पहले हम भूल गए थे, अब हम लोगों ने उसे रेक्टिफाई कर दिया. फॉर ओमिशन ऑफ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, यहां तक अगर आपको नहीं समझ लगा यू मे रेज योर हैंड, यू कैन आस्क योर क्वेरी, यू कैन सेंड योर क्वेरीज इन माय चैट बॉक्स, राइट. इफ एनी डाउट टू एनीवन यू कैन आस्क योर क्वेरी. न्यू टॉपिक वी हैव स्टार्टेड, अगेन आई एम रिपीटिंग, जो गलतियां पास्ट में हमसे हो गई है उन गलतियों को सुधारने के लिए हम एडजस्टमेंट एंट्री पास करते हैं भाई. ठीक है, ओके, लेट्स सी 38 फिलस्टेशन स्टूडेंट्स. सो इन 38 फिलस्टेशन मैंने बोला था ना, वी माइट बी हैविंग मोर देन टू पार्टनर्स. सो इन दिस फिलस्टेशन वी हैव थ्री पार्टनर्स. देयर प्रॉफिट ही इज गिविंग टू मी, ये सेट हम लोगों ने ये प्रॉफिट इस रेशियो में डिवाइड कर दिया था, 2/5, 2/5 एंड 1/5 में डिवाइड कर दिया. जब मैंने इसका कैलकुलेट करके देखा तो पहले को मैंने 60 दे दिया, दूसरे को मैंने 60 दे दिया और तीसरे को 30,000 दे दिया. आपने इस रेशियो में प्रॉफिट डिवाइड कर दिया है, लेकिन डीड में प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के बारे में कुछ नहीं लिखा था. इट मीन्स कि यू वर रॉन्ग व्हेन यू डिस्ट्रीब्यूटेड द प्रॉफिट. एक्चुअली द प्रॉफिट शुड बी डिस्ट्रीब्यूटेड इक्वली बिकॉज डी वाज साइलेंट अबाउट इट. गलती हो गई, दिस इज नॉट ओमिशन. यू गेव प्रॉफिट, आपने प्रॉफिट की परसेंटेज लगाई, बट दैट वॉज रॉन्ग. इट मीन्स इट इज अ मिस्टेक. ये मिस्टेक है, इससे पहले हमारा ओमिशन था लेकिन ये मिस्टेक है. और किस चीज के ऊपर मिस्टेक अप्लाई हुई? आपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ही गलत अप्लाई करो. सो अगर मैं सही वाला प्रॉफिट निकालू तो सही वाला 50,000 ईच आएगा, बिकॉज दैट विल बी 1/3 ईच. अब ये सही वाला प्रॉफिट है, आई एम पुटिंग टिक ओवर हियर. ये आपने गलत डिवाइड कर दिया, आई एम पुटिंग क्रॉस ओवर हियर. जो गलत डिवाइड किया है वो उनसे वापस ले लीजिए, जो सही है वो उनको दे दीजिए. बुक वाला जैसे मर्जी करे, हमने एक ही फंड अप्लाई करा. व्हाट इज टू बी टेकन बैक एंड व्हाट इज टू बी गिवन. तो मैं 50,000 हर बंदे की कैपिटल में क्रेडिट कर दूंगी और ये जो 60, 60 एंड 30 मैं तीनों के रिस्पेक्टिव कैपिटल अकाउंट में से डेबिट कर दूंगी. व्हाई? बिकॉज दैट वाज अ रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन. देन आई विल बी वॉचिंग द नेट इफेक्ट ऑफ इट विच विल हेल्प मी टू सी whose capital is to be debited and whose capital is to be credited in the adjustment entry, right? So in order to judge that amount, again I will be preparing my analysis table.
एंड यू नो डबल इफेक्ट हो ही गया यहाँ पे, जो गलत है वो वापस ले लीजिए, जो सही है उन्हें दे दीजिए, और प्रॉफिट की सिर्फ इन्वॉल्वमेंट है और कोई ट्रांजेक्शन बीच में इन्वॉल्व ही नहीं. सो लेट्स सी एनालिसिस टेबल. Prepare it. This column will be for particulars. This is for X, this is for Y, and the last one is for Z. Right? Then tino, okay, main debit column or credit column banaungi. So this is for X. I will write in X in bold letter. I will write it here Y, and here I will write Z. So this is for debit and credit, respectively, debit and credit. Right? Ye Z ka debit or credit. So kya likhenge? Wrongly distributed profit is now to be debited. ठीक है, तो wrongly distributed profit, wrongly अपनी वर्डिंग है आपकी पर्टिकुलर्स में, जो आपने मन में सोचा उसका एक सेंटेंस फ्रेम करके उसे लिख दीजिए. wrongly distributed profit is now to be debited in which ratio? 2:2:1. Profit is now to be debited. In which ratio? Examiner को बता के आओ. In 2:2:1. So I will be taking back 60,000 from X, same amount from Y. Debit में लिखना है. यहाँ पे अगर कहीं गड़बड़ करती ना, debit की जगह credit में लिखते, entry गलत हो जानी. So again you need to be allowed ना. ठीक है. And from the third one I will be taking back 30,000. Now, given profit is to be divided or is to be credited equally. ठीक है. Given profit is to be divided in equally bhi nahi likho, in 1:1:1. Ab 1:1:1 mein divide kar dijiye. Divide kar dijiye means hum unhe profit dene wale hain, and when we are giving the profit to him or her, it means ki hum logo ne isko kya karna hai, credit karna hai. So 50,000 each credit. Now what to do? How I will be getting an information? इस बंदे से इसको 10,000 क्या करना है? इसे वापस लेना है. 50,000 इसे देना है. Overall मैं इसे 10,000 वापस ले लूँगी ना? बोलूँगी 50-50 तो balance हो गया. So X is going to be debited in the entry this time. And the capitals are not fixed. अगर fixed होती तो वो खुद हमें बताता. अगर खुद कुछ नहीं कहता तो capitals are always to be assumed as fluctuating, right? तो मैं capital को fluctuating मान रही हूँ यहाँ पे. और कुछ नहीं कहा होता तो always the capitals are fluctuating, right? So 10,000 is to be debited. अगले का भी same है. Why maybe 10,000 debit होगा? क्योंकि same amount है. अगर ये दो चीजें, दो बंदे debit हो रहे हैं, it means कि मेरा third partner अगर credit हो जाएगा तो हमारी entry बन जाएगी. ठीक है, for every debit there is reverse credit. 30,000 इससे वापस लेना है, 50,000 इसे देना है Z को. तो 20,000 इसको बोलेंगे ना ले लेंगे. 20,000 जब इसे देंगे तो वो बंदा 20,000 से क्या होगा? क्रेडिट होगा. तो एंट्री क्या बनी? X capital account debited, Y capital account debited to Z capital. X and Y are to be debited with 10,000 each, and Z is going to be credited with 20,000. Okay. So for that, I will be preparing the format. Top heading I will be writing adjustment entry. फिर मैं जनरल का छोटा सा फॉर्मेट बनाऊंगी, क्योंकि मार्क्स इसके हैं. वर्किंग नोट का एक नंबर है, तीन नंबर में अगर आता है तो दो नंबर आपकी एडजस्टमेंट एंट्री के हैं, जिसमें फॉर्मेट यू कांट स्किप. जनरल का फॉर्मेट आपको बनाना पड़ेगा स्टूडेंट्स. So, वैसे तो नेट का कॉलम भी होता है, बट नेट का कॉलम बीच में ली प्लान, राइट? दिस इज व्हाट पर्टिकुलर्स, दिस इज व्हाट लेजर फॉर यू, एंड देन डेबिट एंड क्रेडिट. ऊपर लिख दीजिए अमाउंट इन रॉ, और इसे क्लोज भी करके आइए, राइट? सो दिस इज द वे. अब क्या एंट्री पास करेंगे? व्हाट एंट्री वी आर सपोज टू पास ओवर हियर? क्या एंट्री अभी बताई मैंने? X कैपिटल अकाउंट डेबिटेड, अकाउंट डेबिटेड, Y कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू Z कैपिटल अकाउंट, बीइंग एन एडजस्टमेंट एंट्री पास फॉर द रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट इन द रॉन्ग रेशियो. बाकी बुक में से देख लेते हैं वो नरेशन क्या लिखता है. दिस इज नॉट 10,000, दिस इज 10,000. And this will be great. So here we end up. Working notes का part है आपका analysis table. Analysis table बनाने के अपने आप में दो number होंगे. That will
help the examiner to understand what actually you are doing. Yes, being a profit distributed in wrong ratio now or equipped. So Anmol has raised hand. I am coming to her screen. Let me ask his query. Or you can write your query in the chat box. Before I pick your query, I will solve one question from the back exercise related to your past adjustment. Let's see the past adjustment question from the back exercise. Yes. It's 55th question from the back exercise. Let's see. Ria, Mona, and Nisha. Ria, Mona, and Nisha. So in that question, we have back exercise question I'm solving. We have three partners and named. They named Ria, Mona, and Nisha. So Ria is writing with E. This is Mona. And third partner, we have Nisha. 3:2:1. This question is different. This way, 3 years ka aapko profit de rakha hai. 84,000 and 1,06,000. Hua kya? These profits were by mistake distributed equally. The error is now rectified. पहले तो 3 years के profit को add करो. जब profit sharing ratio आपको 3/6, 2/6 and 1/6 दे रखी है, आप equally कैसे divide कर सकते हो? 84 plus 1,06,000, 190 और ये आपका बन गया भाई 330. It means कि पिछले 3 years का profit 330 था. आप equally divide कर चुके हैं. जब आप equally divide कर चुके हैं, आप हर partner को 110 दे चुके हैं. But that was a wrong distribution. ये wrong है distribution. हम इसको वापस लेंगे. जब हम इसको वापस लेंगे, तो हम इसे debit करेंगे. फिर हम अपने गिविंग प्रॉफिट को इस रेशियो में डिवाइड करेंगे. दैट वाज अ करेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन, राइट? जो गलत हो चुका है वो वापस ले लीजिए, जो सही है वो उन्हें क्रेडिट कर दीजिए. बस इतना ही फंडा है ओवरऑल पास्ट एडजस्टमेंट में. इफ यू आर एबल टू रिटेन दैट, इट विल बी वेरी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड द टॉपिक, राइट? सो आई हैव द गिविंग प्रॉफिट ऑफ 3 इयर्स. आई जस्ट एडेड देम अप. 3/6, दिस इज 2/6 एंड 1/6. जब मैंने 3/6 किया, इट कम्स टू बी 1/2, तो 165, ये बन गया 1/3. जब मैंने इसका 1/3 किया तो 110 ऐड कर लीजिए, बाकी कितना होगा? That will be 275. 330 में से 275 जब माइनस करेंगे 0,0,0, दिस इज 5, 55,000. यस, 55,000 ऐड कर लो. 170,220. यस, सो दिस इज देयर करेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन. जो करेक्ट है वो क्रेडिट कर देना जिसपे मैंने टिक लगाई है, और जो गलत है वो क्या कर देना? डेबिट. नाउ आई विल बी प्रिपेयरिंग एनालिसिस टेबल वेयर बाय आई हैव थ्री पार्टनर्स, रिया, मोना एंड निशा. दिस डिस्ट्रीब्यूशन विल बी इन माय माइंड. रॉन्ग वाली डिस्ट्रीब्यूशन कौन सी थी? इक्वल वाली. और सही वाली डिस्ट्रीब्यूशन कौन सी है? 3/6, 2/6 और 1/6 वाली. लेट्स प्रिपेयर द एनालिसिस टेबल. वर्डिंग अप की बार आप खुद लिखोगे. Profit distributed equally is to be debited now. This is for Ria, this is for Mona, and then for Nisha. Unke debit aur credit column bana lijiye. This is debit, this is credit, this is debit, this is credit, again debit and credit. So this profit is wrong. I will be debiting it. 110 from each I will be debiting. 110 from each I am debiting. Jo sahi tha unhe dena hai. पहले को देंगे 165, क्योंकि इसकी रेशियो ही क्या थी? 3/6, दैट इज 1/2. दूसरे को 1/10 देंगे. सो मोना इज एट पार. 110 ही इसे देना था, 110 ही इसे मिला. इसे 55,000 देना. अब जरा नेट इफेक्ट देखिए. 1,10,000 इसे वापस लेना है, 165 इसे देना है, तो नेट 55,000 दे देंगे. जब दे देंगे तो ये लेडी रिया इज गोइंग टू बी क्रेडिटेड इन द एंट्री. दिस इज एट पार. 110 इससे लेना है, 55% देना है. ऐसे बोलेंगे 55,000 हमें दे दे. चेक करो आंसर. निशा इज टू बी डेबिटेड एंड रिया इज टू बी क्रेडिटेड इन योर एडजस्टमेंट एंट्री. एंट्री क्या बनी? निशा's कैपिटल अकाउंट इज टू बी डेबिटेड विद 55,000. जर्नल का फॉर्मेट बनाना नहीं भूलेंगे भाई. ये जर्नल का फॉर्मेट बनेगा. दिस इज फॉर लेजर फोलियो, दिस इज फॉर डेबिट एंड क्रेडिट. सो निशा इज गोइंग टू बी डेबिटेड. निशा's कैपिटल इज टू बी डेबिटेड to Ria's capital account with 55.
अगर निशा एंट्री में डेबिट हो रही है मींस निशा से मैंने 55,000 लेना है, अगर रिया एंट्री में क्रेडिट हो रही है मींस मैंने रिया को 55,000 देना है. सो टू होम वी आर सपोज टू गिव दैट पार्टनर इज गोइंग टू बी क्रेडिटेड एंड टू होम वी हैव टू टेक और फ्रॉम होम वी हैव टू टेक समथिंग दैट पार्टनर इज गोइंग टू बी डेबिटेड इन द एंट्री. Being wrongly distributed profit, yeah, the profit distributed in wrong ratio now rectified. Being profit distributed in wrong ratio earlier now rectified. So this will be your narration. So answer is matching. So like that way we will be proceeding with the next questions and illustrations. I hope that the topic might have been clear up to 60 to 70% in your mind. Past adjustment. What we did in our past that we are going to rectify now, and in order to rectify that we need to pass an adjustment entry. So that's why the topic is being named as past adjustment. ठीक है. So see you tomorrow at the same time as per your timetable. ठीक है. That period will be your first period.